एक छोटे से घर में एक माँ बिल्ली अपने नन्हे बच्चों के साथ रहती थी। वह रोज मेहनत करके उनके लिए खाना लाती थी। एक दिन बच्चों को भूख लगी तो माँ बिल्ली इधर उधर दौड़ने लगी। थोड़ी देर बाद वह खाना ले आई और बच्चों ने खुशी खुशी खा लिया। सब खुश थे। लेकिन अचानक माँ बिल्ली कैमरे की तरफ देखने लगी। माँ बिल्ली बोली, इतनी प्यारी कहानी देख ली। फिर वह रोने लगी, लेकिन किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।